Hello everyone, this is Dr. Sabah Imran, audiologist and a speech language pathologist. क्या आपको या आपके घर में किसी को ये 5 प्रॉब्लम्स हो रही हैं? टीवी का वॉल्यूम बढ़ा कर देखना, बार बार क्यों या दोबारा बोलने के लिए कहना, नॉइज़ी प्लेस पे कन्वर्सेशन को मिस कर जाना, फ़ोन पर बात क्लियर ना आना या फिर लोगों की बात अनक्लियर लगना। अगर ये 5 साइन आपको दिख रहे हैं तो इसका मतलब आपको हेयरिंग लॉस भी हो सकता है। फ़ौरन अपने ऑडियोलॉजिस्ट से मिलें और अपना हेयरिंग टेस्ट कराएं। थैंक यू।